गुड मॉर्निंग बेटा। Am I audible to everyone? Yes, sir. What is the date today? 12 February. 12 February. So today we'll try to fastly revise the concept of rain and umbrella. Rain and umbrella problems. Okay. Chalo. Jaldi se dekh lo beta. So we'll be trying to discuss at what angle should a man walking in a rain should hold the umbrella so that he may not get wet. Okay, given say for example, this is the velocity of your rain with respect to the ground. So how to write this one? This is the velocity of your raindrop with respect to the ground. This is known as of your velocity of rain with respect to ground. Unmute yourself, beta. आवाजें आ रहे हैं आप लोग की। The next one is velocity of man with respect to ground, VMG. VMG is known as what? Velocity of. This one is known as velocity of your man with respect to ground. With respect to ground. ठीक है? Now see for example, if I am writing velocity of rain with respect to ground. Say for example, I am representing that by the formula AI cap minus of your B into J cap. Matlab, like say for example, this is your ground. This is your ground. On this ground, this man has been standing. Say for example, this is a man. Velocity of this man is V in this direction. Okay. So for this man, the rain is appearing to be hitting him in this direction. So this is the velocity of your rain with respect to the ground. Its horizontal and vertical components are, this is its horizontal component and this is its vertical component. Maan ke chalo, it is making an angle alpha with the vertical. Vertical component main le raha hu B aur horizontal component le raha hu main A. To maine isliye yahan par A ka direction positive x axis mein ja raha tha, AI. B was going in negative x axis, that is your minus of your PJ. Is it clear? Velocity of rain with respect to the ground is AI cap minus of your BJ cap. Aaya sabhi ko ye point? Now, what will be the speed of the rain with respect to the ground, beta? Speed of rain with respect to ground. Speed matlab kya? Scalar quantity. Yani iska magnitude. Velocity of rain with respect to the ground will be equal to under root of this ka magnitude likh do, it will become a square plus of your b square. Speed likh raha hu main. Speed matlab kya right now? Scalar quantity. So this is the magnitude. So angle alpha at which the rain is falling with respect to ground is how much, beta? Alpha. So I can write here rain is falling at what angle, beta? Alpha. So I'll write here angle otherwise. Angle alpha at which rain is falling with respect to ground, beta. With respect to ground. Yani from the diagram, if I write the value of tan alpha, so kaise likhoge beta? Tan alpha will be equal to your, how much, beta? From this one. Tan alpha will be equal to this side divided by this one. So this will be equal to your A by B. This one is your tan alpha. Tan alpha is equals to your A by B part of relation. What is the velocity of man with respect to ground, beta? This fellow is on the ground and he is moving with the velocity of V. So if I'm writing here, velocity of your man with respect to the ground will be equal to your, how much, beta? Velocity of your man minus velocity of ground. Ground is always at rest, na beta. So velocity of man is given as of V. So this one is V into your I cap. And velocity of the ground is always taken as zero. This is the velocity of a ground. Velocity of a ground, we take it as of your zero. So velocity of man with respect to ground, kitna beta? Vm. Okay. Chalo. So that was the given condition. So this is the velocity of your man
with respect to ground will be equal to v times of your i cap identification. ठीक है, तो देखो फिर से एक बार बेटा. If a man is moving in the front direction and rain is falling him with an angle of your vr, I'm resolving this velocity of rain with respect to ground into horizontal component and vertical component. मान के चलो horizontal component मैंने a ले लिया और vertical component मैंने b ले लिया. तो velocity of rain with respect to ground will be equal to how much beta? A i cap minus b j cap. स्पीड ऑफ द रेन पूछा तो क्या करोगे आप, उसका मैग्नीट्यूड निकालो. सो दिस विल बी इट्स मैग्नीट्यूड पार्ट ऑफ रिलेशन एंड दिस इज द वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू योर ग्राउंड पार्ट ऑफ रिलेशन. इफ आई एम टॉकिंग अबाउट एंगल अल्फा, एंगल अल्फा एट विच रेन इज फॉलिंग विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड इज टैन अल्फा इज इक्वल टू ए बाई बी. सो वेलोसिटी ऑफ मैन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड विल बी इक्वल टू हाउ मच बेटा, वेलोसिटी ऑफ मैन माइनस वेलोसिटी ऑफ ग्राउंड. वेलोसिटी ऑफ ग्राउंड इज ऑलवेज एट जीरो, सो वेलोसिटी ऑफ मैन इज गिवन एज v. हां बेटा, v i cap. क्लियर है? यस सर. चलो नाउ सी, नाउ इफ आई एम राइटिंग वेलोसिटी ऑफ रेन ड्रॉप्स विद रिस्पेक्टेड टू मैन, लिसन इट केयरफुली बेटा, वेलोसिटी ऑफ योर रेन ड्रॉप्स विद रिस्पेक्टेड टू मैन. सो मैन के चलो दिस इज अ सिचुएशन और यहां पर कहीं पर मैन है, दिस वन इज एट योर रेस्ट, दिस फेलो इज एट योर रेस्ट पोजीशन पे है एंड वेलोसिटी ऑफ रेन इज बीन फॉलिंग इन दिस डायरेक्शन. सो दिस इज द वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू योर मैन. वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैन है अभी, ठीक है ना? तो ऐसे सिचुएशन में इसका वर्टिकल कॉम्पोनेंट ऐसे ही रखोगे, दैट इज नथिंग बट ऑफ योर बी. स्टॉप द मैन, give his equal and opposite velocity to your rain in the opposite direction. यानी इसका component क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पर देखो ये हो जाएगा ये minus of your v. ये बात समझ में आई? देखो इससे पहले जब man was at moving in the front direction तो इसका velocity of rain भी इस direction में था और ये component भी इस direction में, दोनों same direction में है. तो दोनों जब सेम डायरेक्शन में रहते हैं तो हम लोग ने मैन को क्या कर लिया, रेस्ट पे ला लिया और इसका रिलेटिव वेलासिटी यहाँ पर लिख दिया मैंने ए माइनस ऑफ योर वी. ये बात क्लियर है सभी को? दिस इज द वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड बेटा, दिस इज वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, दिस इज द वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैन. वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैन में हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना है, ए माइनस वी. बताओ ये कैसे है ए माइनस वी, क्योंकि मैंने मैन को रोक दिया. मैन की जो रिलेटिव वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है मैंने यहां पर ऊपर लिख लिया ए माइनस ऑफ योर वी. क्लियर है? यस सर. यस सर. यहां पर इसको मैथमेटिकली लिख लेता हूं, velocity of rain with respect to the man will be equal to velocity of rain with respect to ground minus velocity of man with respect to ground. ऐसा लिख सकता हूँ क्या मैं? ठीक है ना, ग्राउंड तो ही रहेगा. हम बताओ velocity of rain with respect to ground कितना है, velocity of rain with respect to the ground कितना है, velocity of rain with respect to ground कहाँ है, ये velocity of rain with respect to ground कितना है, ए आई कैप माइनस बी जे कैप है कि नहीं? Yes. Yes, मैं यहाँ पर डाल दूं तो दिस विल बी इक्वल टू योर हाउ मच बेटा, ए आई कैप माइनस ऑफ योर बी इनटू योर जे कैप. क्लियर है? यस सर. माइनस वेलोसिटी ऑफ मैन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड कितना है, देखो यहाँ पर लिखा है मैंने वेलोसिटी ऑफ मैन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड कितना है, वी आई कैप. तो यहाँ पर क्या इसको माइनस ऑफ वी इनटू आई कैप लिख दो, कोई प्रॉब्लम? नो. तो पूरा आई कैप से जगह ले दो, इसके पास आई कैप है, इसके पास आई कैप है, तो आई कैप को मैंने कॉमन लिया तो ये हो गया माइनस वी इनटू योर आई कैप माइनस ये हो गया बी इनटू जे कैप. दिस इज द वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैन. आया समझ में कैसे लिखा मैंने यहाँ पर? वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैन आ गया मेरे पास ए माइनस वी इनटू योर आई माइनस ऑफ योर बी इनटू योर जे कैप. इज इट क्लियर? इज इट क्लियर? चलो यस सर. चलो अब यहाँ पर इसके एक छोटे से शॉर्टकट्स बना लेते हैं, इसको आप लोग को अच्छी तरह से प्रॉब्लम में प्रैक्टिस करना है और कंडीशन भी देखना है. मान के चलो फर्स्ट कंडीशन, अगर ये ग्रेटर देन वी है, अगर ये ग्रेटर देन वी है मतलब इसमें ए माइनस वी में अगर ये ग्रेटर देन वी है तो इसका जो एंगल बन रहा है ना, ये एंगल जो बन रही है दिस इज नथिंग बट थीटा. सो एट दैट टाइम tan theta will be equal to, tan theta is equals to, you will be writing this as a minus v divided by your v.
क्योंकि अगर ये बड़ा है इफ ए वैल्यू इज मोर एंड वी वैल्यू इज माइनस छोटा देन इसमें पॉजिटिव टर्म ही रहेगा तो उसको मत छेड़ो कुछ भी देन tan theta is equals to from this diagram directly a minus b by b लिख लो क्लियर है सभी को मान के चलो ये देखो पर्सन है दिस फेलो इज राइट नाउ एट योर रेस्ट दिस फेलो इज योर एट योर रेस्ट पोजिशन ठीक है ना and this fellow is holding the umbrella in this direction right with an angle of your theta ye iska vertical hai maan ke chalo ye ho gaya theta aur rain yahan par se gir raha hai isko to ye ho gaya yahan par velocity of your rain with respect to man to iska horizontal component ho jayega a minus v और इसका वर्टिकल कंपोनेंट हो जाएगा बी एंड दिस इज मेकिंग एन एंगल थीटा सो व्हेन मैन इज एट रेस्ट व्हेन मैन इज एट योर रेस्ट पोजीशन राइट नाउ एंड ए इज ग्रेटर देन ऑफ योर बी देन एंगल एट व्हिच ही शुड बी होल्डिंग द अम्ब्रेला इज कैलकुलेटेड बाय द फार्मूला टैन थीटा इज इक्वल्स टू ए माइनस वी डिवाइडेड बाय बी क्लियर है इज इट क्लियर चलो सेकंड वन देखो बेसिकली सेकंड वन अगर वी ए के बराबर है अगर वी ए के बराबर है इसके अंदर v a के बराबर है तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा जीरो तो v इज इक्वल टू अगर ये बन रहा है तो tan थीटा विल बी इक्वल टू tan थीटा वैल्यू विल बी इक्वल टू हाउ मच फॉर मी tan थीटा विल बी इक्वल टू जीरो यानी थीटा कितना बन जाएगा जीरो तो अगर थीटा जीरो हो गया तो रेन कैसा बनेगा बेटा रेन अपीयर्स टू फॉल वर्टिकली rain appears to fall vertically उतना ही ना बेटा इस डायग्राम में देखो अगर थीटा जीरो हो गया तो खाली ऊपर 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 कर रहे तो अम्ब्रेला कौन सी डायरेक्शन में होल्ड कौन करना चाहिए वर्टिकल डायरेक्शन में होल्ड करना चाहिए दैट मींस हियर इफ द मैन इज राइट नाउ इन दिस पोजीशन यहां पर देखो एंड देयर इज ओनली द बी कंपोनेंट दैट मींस दिस फेलो शुड होल्ड द अम्ब्रेला इन दिस डायरेक्शन है कि नहीं कंडीशन क्या है v is equals to a के बराबर v is equals to a के बराबर अब थर्ड वन देखो if a is lesser than v इस केस में इस फॉर्मूले में ये पूरा ये फॉर्मूला अपने को दिमाग में रख के चलना है बेटा a minus v में if a is lesser than of your v तो जब क्या लिखोगे बेटा जल्दी से बताओ tan theta will be equal to tan theta will be equal to your a is lesser than v तो माइनस आ जाएगा तो इसको उल्टा करके लिख लो तो कितना बन जाएगा v माइनस ये यस सर अगर मान के चलो 5 माइनस 10 करें तो आंसर कितने में आएगा माइनस 5 में आएगा ना बेटा यस माइनस मतलब माइनस i कैप आएगा तो डायरेक्शन आपको चेंज करना पड़ेगा सो इफ a इज लेसर देन v tan थीटा विल बिकम हाउ मच फॉर मी v माइनस a डिवाइडेड बाय योर b that means the person who is standing on the ground for this person he should be holding the umbrella like this You should be holding the umbrella like this with the vertical making an angle of your theta because this is the resultant on which it is been getting right now ye iska resultant hoga this is your resultant right now to isko hum log ne yahan par a component kitna aa gaya v minus of your a hai aur vertical component kitna hai b hai aur iske angle ho gaye yahan par theta so tan theta is equals to how much for me your tan theta is equals to your v minus of your a divided by b और यहाँ पर tan theta की वैल्यू कितनी आ गई जीरो that means the man should hold the umbrella vertical और यहाँ पर आ गई tan theta की वैल्यू a minus of your v divided by b is it clear for everyone तो rain and umbrella का प्रॉब्लम क्लियर है अभी को तो हम लोग याद रखना क्या है वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड इज ai cap minus bj cap इस डायग्राम को अच्छी तरह से याद रख लो वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट मैंने लिया हुआ है ये और वर्टिकल कंपोनेंट मैंने लिया हुआ है कितना b पर डेफिनेशन क्लियर है इज इट क्लियर चलो इफ आई एम टॉकिंग अबाउट द स्पीड ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड तो इसका मैग्नीट्यूड निकाल लो सो मैग्नीट्यूड ऑफ दिस वन विल बी अंडर रूट ऑफ योर a स्क्वायर प्लस ऑफ योर b स्क्वायर क्योंकि इन दोनों के बीच में एंगल कितना बन जाएगा 90 so cos 90 is zero हो जाएगा that is the reason velocity of rain with respect to ground कितना है बेटा under root of your a square plus b square अगर alpha निकालना है तो tan alpha from this one will become for me this side by this side that means a by b ये हो गया ab हो जाएगा b तो ये हो गया ये और ये हो गया b part of relation ठीक है ना
तो वेलोसिटी ऑफ मैन विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रहा है तो वी इनटू आई कैप हो गया. देन सी हैव टेकन द डायग्राम राइट नाउ हियर फॉर द गिवन कंडीशन. सो वेलोसिटी ऑफ रेन विद रेस्पेक्ट टू द मैन, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट योर वेलोसिटी ऑफ योर रेन ड्रॉप्स विद रेस्पेक्ट टू योर मैन, चलो मैन इज बीन रिलेटिव वेलोसिटी लिख रहे हैं तो स्टॉप द मैन एंड इसका रिलेटिव वेलोसिटी मैंने ऊपर लिख लिया ए माइनस वी. देखो यहाँ पर लिख रहा हूँ वेलोसिटी ऑफ रेन विद रेस्पेक्ट टू मैन कितना आ रहा है, वी आर विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड माइनस वेलोसिटी ऑफ मैन विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड. वेलोसिटी ऑफ रेन विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड हाउ मच आई गॉट ऑलरेडी, ए आई कैप माइनस बी जे कैप, ए आई कैप माइनस बी. वेलोसिटी ऑफ मैन विद रेस्पेक्ट टू ग्राउंड वी आई कैप, दिस इज आई, ऑल द आई टेकिंग कॉमन, सो इट इज ए माइनस वी इंटू आई कैप माइनस बी इंटू योर जे कैप. दिस इज द वेलोसिटी ऑफ रेन विद रेस्पेक्ट टू मैन. अब यहाँ पर शॉर्टकट लिख लो, अगर ये कंपोनेंट v से ज्यादा है he, what angle he should be holding the umbrella, मतलब तब कैसे निकालोगे, tan theta is equal to a minus v by your b कर दो, ठीक है? ठीक है. अगर ये is equal to v के बराबर है, v is equal to a के बराबर है तो theta is equal to कितना बन जाएगा, 0 degrees. So rain appears to fall him vertically, rain appears to fall him vertically, rain appears to fall him vertically. Next one, if a value is lesser than v beta, then tan theta is equals to v minus a divided by b. तो इसको हम लोग सिंपलीफाई कर लो यहाँ पर, तो ये कितना बन जाएगा, v minus a divided by b. He should be holding the umbrella in this direction. Clear है? Is it clear? चलो जल्दी प्रॉब्लम कर लेते हैं. ये देखो बेटा क्वेश्चन दिख रहा है सभी को. A man walking with a speed of 4 meter per second on horizontal road, the rain appears to him to be falling vertically. He increases his speed to 8 meter per second and the rain appears to make an angle of 30 degrees with the vertical. Find the velocity of the rain with respect to the ground part of relation. तो पहले डायग्राम्स ड्रॉ कर लो, आपको जैसे समझ में आ रहा है उसके हिसाब से हम लोग फॉर्मूलास लगाएंगे. A man is walking with a speed of how much beta? 4 meter per second. 4 meter per second. On an horizontal road, the rain appears to fall him vertically. And when he increases his speed right now for me, he increases his speed to 8 meter per second. 8 meter to second. Then the rain appears to make him in an angle of your how much for me? 30 degrees. Clear? Eh? A man is walking with a speed of initially kitna beta? 4 meter per second. On a horizontal road, the rain appears to be falling in this direction, vertical direction. And agar vertical direction mein hai basically, to ye component kitna ban jayega? Zero. Ye component kitna ban jayega? Zero part of relation. Hota hai na beta? Ye dekho, rain is tarah se hai. When he's been starting in this direction, agar rain vertically fall kar raha hai, matlab a minus v mein ye kitna hoga? That means this is directly equal to your how much for me? B. तो इसकी वेलोसिटी इसको दे दो, यहाँ पर एक कंपोनेंट नहीं रहेगा तो इसको कितना आ जाएगा सीधा सीधा 4. तो मैं ड्रॉ कर देता हूँ, देखो एक बार. मैन इनिशियली था 4 पे, नाउ इसने इंक्रीज किया अपनी स्पीड 8 मीटर पर सेकंड से. तो इसका कंपोनेंट्स क्या क्या आ जाएंगे, देखो इसका कंपोनेंट आ जाएगा बी और इसका कॉम्पोनेंट हैगा यहाँ पर कितना 4. Since the rain appears to fall vertically beta when man is walking at 4 meter per second, तो a की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4 हो जाएगी. a की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4. All right here. Since rain appears to fall vertically when man walks at 4 meter per second. तो उसका ये वैल्यू कितना हो जाएगा, 4 के बराबर हो जाएगा. तो फॉर हिम द रेन इज अपियरिंग एट व्हाट एंगल बेटा, सो नो व्हाट आई विल डू राइट नाउ फॉर दिस वन, रिलेटिव टू द मैन अगर मैं ड्रॉ कर रहा हूँ राइट नाउ, सो फॉर दिस मैन द वेलोसिटी ऑफ रेन इज अपियरिंग टू हिट हिम एट एन एंगल ऑफ 30 degrees वर्टिकल डायरेक्शन. तो इसकी आएगी कितनी वेलोसिटी, 4 मीटर पर सेकेंड, और इसकी आ जाएगी कितना, b. बताओ क्यों, क्यों, बिकॉज when v is equals to your 8 मीटर पर सेकेंड, tan 30 विल बी इक्वल टू हाउ मच बेटा, कौन बड़ा है बेटा इसमें, ये बड़ा है कि बड़ा है, तुमने को करो जी अब, हाँ b सर, ये बड़ा है कि b बड़ा है, ये वैल्यू यहाँ पर कितना है, 4.
इसन इट और ये वैल्यू कितनी है 8 ये देखो एक बार डायग्राम बता देता हूं ए माइनस वी में वेलोसिटी ऑफ द मैन कितनी है 8 है और वेलोसिटी ऑफ रेन कितना था 4 तो हु इज ग्रेटर वी इज ग्रेटर देन ए ना यस वी इज ग्रेटर देन ए तो क्या फार्मूला लोगे ये देखो ए इज लेसर देन वी आर वी कैन से वी इज ग्रेटर देन ए बोल सकते हैं ऐसा यस तो tan theta इज इक्वल टू वी माइनस ए बाय बी ले लो है कि नहीं बिकॉज v इज ग्रेटर देन a और a इज लेसर देन ऑफ योर v तो if a इज लेसर देन v देन आई विल राइटिंग tan theta इज इक्वल टू हाउ मच बेटा tan theta इज इक्वल टू v माइनस a डिवाइडेड बाय b हां बेटा 8 माइनस 4 बाय b हां 8 माइनस 4 डिवाइडेड बाय योर b यानी b की वैल्यू कितनी आ जाएगी tan 30 कितना बेटा 4 divided by b tan 30 कितना होगा 1 by root 3 यानी b की वैल्यू कितनी हो गई 4 into root 4 root 3 b इधर चले जाएगा root 3 इधर चले जाएगा तो b की वैल्यू कितनी आ गई 4 into root 3 तो now calculate the velocity of rain with respect to ground beta That will be equal to how much for me? Velocity of rain with respect to ground मतलब क्या formula use करोगे? ये वाला ना velocity of rain with respect to ground मतलब कितना? AI cap minus BJ cap. AI cap minus BJ cap. तो AI cap कितना है मेरे पास? A की value कितनी है? 4. यानी ये हो गया 4 I cap minus 4 into root 3 into your J cap. आ गया सभी को? आ गया सभी को? Velocity of the man कितना है बेटा? Initially When a man is walking with a speed of 4 meter per second on horizontal road, the rain appears to hit him it vertically. Yani khali rain ke paas only vertical component hai. Ye nahi hai. To isko maine kya kar raha hu? Initial velocity of ye upar de diya, to ye ho gaya 4 aur ye ho gaya b. Ab b value nahi malum. Uske baad maine man kya kiya? Isne speed increase kiya with 8 meter per second. To 8 meter per second mein forward kiya. To the value of v is greater than of your a. The v is greater than of your a. To ye man ke chalo ye hai. और ये हो गया मेरे पास v v is greater than of your a तो ये opposite direction में आ जाएगा 8 minus 4 यहाँ पर कितना आ जाएगा 4 यहाँ पर समझ में आना सभी को 8 minus 4 that is equals to 4 तो इसमें से मैं tan theta की value निकाल रहा हूँ so tan theta value is equals to 4 by b तो b की value आ गई 4 root 3 तो velocity of rain with respect to ground कितना है 4 i cap minus 4 root 3 j cap clear है is it clear for everyone yes sir sure ये प्रॉब्लम्स अच्छी तरह से प्रैक्टिस करना है बेटा आप लोगों को नेक्स्ट वन देखो इसमें दो क्वेश्चंस हैं फर्स्ट वन देखो ए मैन स्टैंडिंग ऑब्जर्व्स द रेन फॉलिंग विद वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकंड एट एन एंगल ऑफ 30 डिग्रीज विद द वर्टिकल बस समझ में आए ए मैन हैज बीन स्टैंडिंग ए मैन स्टैंडिंग ऑब्जर्व्स द रेन फॉलिंग विद ए वेलोसिटी ऑफ 20 meter per second at an angle of 30 degrees with the vertical. Find out the velocity of man so that rain appears to fall vertically. Question samajh mein aaya? Pehle dekho beta. Velocity of man is equal to opposite direction mein v i cap. Okay. Velocity of rain kitna hai beta? Velocity of rain with respect to your man kitna aa jayega? Koi bata sakta hai? Man is been standing, observes the rain falling with velocity of how much for me? 20 meter per second at an angle of your 30 degrees at an angle of 30 degrees with respect to vertical so find out the velocity of man so that the rain appears to fall him vertically find out the velocity of man so that the rain appears to fall at 30 degrees with the vertical part of relation batao kya ho jayega velocity of man कितना है बेटा v velocity of rain कितना आएगा कोई बता सकता है twenty root three velocity of man यानी v नहीं होता
देखो जल्दी से। Man has been standing, observes the rain falling with vertical with a velocity of 20 meter per second at an angle of 30 degrees with the vertical. Aya. Main draw kar deta hu. ये है मैन, दिस फेलो इज एट योर रेस्ट। ओके, सो वेलोसिटी ऑफ मैन विद रिस्पेक्ट टू दिस वन, सो मैन स्टैंडिंग ऑब्जर्व्स द रेन फॉलिंग विद अ वेलोसिटी ऑफ 20 मीटर पर सेकंड एट एन एंगल ऑफ योर 30 डिग्रीज विद द वर्टिकल, यानी यहाँ पर इस तरह से। तो ये हो गया यहाँ पर कितना 30 डिग्रीज, ठीक है। तो ये हो गया बी और ये हो गया ये। ओके, सो दिस इज द वेलोसिटी ऑफ योर रेन, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना आ जाएगा बेटा, यहाँ पर देखो वेलोसिटी ऑफ रेन कितना दिया मेरे को 20, ये कितना दे रखा है 20, तो ये बी का कंपोनेंट कितना बन जाएगा बेटा यहाँ पर जल्दी से बेटा, बी बन जाएगा 20 इंटू कॉस 30, कॉस 30 कितना रूट थ्री बाई टू, तो ये बना कितना 10 इंटू रूट थ्री, ठीक है ना। ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, रिजोल्व करो वेक्टर को, तो ए का कंपोनेंट कितना बन जाएगा 20 इनटू साइन 30, 30 इज 20, साइन 30 की वैल्यू 1 बाय 2, 2 वन जा 2 टेन जा, तो हो गया 10, ठीक है। सो वेलोसिटी ऑफ मैन विल बी इक्वल टू हाउ मच फॉर मी, वेलोसिटी ऑफ ए मैन विल बी इक्वल टू योर, इसको आ जाएगा यहाँ पर माइनस, क्योंकि ये आ रहा है इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, ये नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो ये हो जाएगा वी, तो ये हो जाएगा वेलोसिटी ऑफ रेन 10 इंटू योर आई कैप माइनस ऑफ योर 10 इंटू योर रूट थ्री जे कैप, आया, क्योंकि एरो मार्क देखो कौन से डायरेक्शन में, ए की वैल्यू नेगेटिव आई एक्सिस में, दिस इज योर पॉजिटिव जे एक्सिस, सो माइनस 10 आई कैप माइनस 10 इंटू रूट थ्री, तो वेलोसिटी ऑफ रेन विथ रेस्पेक्ट टू मैन कितना आ जाएगा बेटा, वेलोसिटी ऑफ रेन माइनस वेलोसिटी ऑफ मैन, वेलोसिटी ऑफ रेन इज माइनस ऑफ 10 इंटू आई कैप माइनस 10 इंटू रूट थ्री जे कैप माइनस वेलोसिटी ऑफ मैन विल बी इक्वल टू हाउ मच बेटा, यहाँ पर कितना वेलोसिटी ऑफ ए मैन दैट इज गिवन एज ऑफ योर माइनस ऑफ योर वी, पता है ना। तो ऑल द आई कैप्स एक जगह ले लो बेसिकली, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो इधर आ जाएगा तो कितना बन जाएगा बेटा, दिस विल बिकम फॉर मी माइनस ऑफ योर 10 माइनस वी इंटू आई कैप, पूरे आई टर्म्स एक जगह ले रहा हूँ, क्लियर है। Minus this will become for me how much 10 into root 3 into j cap. So this is the velocity of rain with respect to the man. Now for vertical component क्या होना चाहिए जल्दी से बताओ। Vertical component के लिए, for vertical component के लिए v must be equal to a ना? Yes sir. Isn't it? Then only it will, the rain falls appear for him vertically. So for vertical fall, the horizontal component must be zero. The horizontal component must be zero. मतलब 10 minus v must be equal to zero. Horizontal component ही ना? 10 minus v must be equal to zero. यानी v will be equal to how much बेटा? 10 meter per second. आया? अच्छा क्वेश्चन है बेटा, थोड़ा अच्छी तरह से प्रैक्टिस करना पड़ेगा इसको, एक बार फिर से आप लोग घर पे बैठ के इसको आराम से करिए। नेक्स्ट वाला देखो बेटा, find out the velocity of man so that the rain appears to fall 30 degrees with the vertical part of elevation. Find out the velocity of man so that the rain appears to fall at 30 degrees with the vertical. इसका मतलब क्या? Velocity of the man so that the rain appears to fall him at an angle of 30 degrees with the vertical. यानी ये condition. ये वाला. एक फर्स्ट वाला भी हो सकता है, सेकंड वाला भी हो सकता है, विद वर्टिकल अगर एंगल थीटा ले रहे तो कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा वो अपने को देख लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ उसको, देखो चले बी का, देखो यहाँ पर वेलोसिटी ऑफ रेन कितना है मेरे पास, वेलोसिटी ऑफ रेन इज
माइनस ऑफ 10 आई कैप माइनस 10 इनटू रूट 3 जे कैप, ये अभी हम लोग रिजॉल्व किए। वेलोसिटी ऑफ मैन विल बी इक्वल टू हाउ मच बेटा, माइनस ऑफ योर वी इनटू योर आई। वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैन कितना आ जाएगा बेटा, माइनस ऑफ योर 10 माइनस वी इनटू योर आई। पूरे आइटम्स मैंने एक जगह ले लिया, माइनस ये हो जाएगा 10 इनटू रूट 3 जे कैप, ये हो गया 10 इनटू रूट 3। एंगल विद वर्टिकल कितना है बेटा, एंगल विथ वर्टिकल इज 30 डिग्रीज, तो tan 30 विल बी इक्वल टू, ये कितना हो जाएगा 10 माइनस वी डिवाइडेड बाय, ये हो जाएगा माइनस ऑफ 10 इंटू रूट 3, उतना है ना बेटा, दिस बाय दिस, ठीक है। तो इसमें से निकालो tan 30 की वैल्यू कितनी आ रही है, tan 30 इज हाउ मच, 1/√3, ये हो गया 1/√3, ये हो गया 10 माइनस वी डिवाइडेड बाय माइनस ऑफ 10 इनटू रूट 3, ये रूट 3 ये रूट 3 चलेगा, माइनस 10 इधर आ गया, तो माइनस 10 इज इक्वल्स टू 10 माइनस वी, तो अगर ये माइनस 10 को इधर ले लो माइनस वी को इधर ले लो तो वी कितनी आ रही बेटा, 0 प्लस 20 ना, माइनस 10 है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये बन जाएगा 20 मीटर पर सेकंड, वेलोसिटी इज 20 मीटर पर सेकंड, ठीक है। चलो मैं थोड़े क्वेश्चंस आपको ऐड कर रहा हूं, मुझे क्वेश्चन यहां करना था, बाय मिस्टेक मैंने यहां कर दिया, तो इसको आप लोग जरा चेक कर लेना बेटा, ये कहां गया 10 माइनस बी, बी वाला मुझे वहां करना था, ये है सॉल्यूशन फॉर द प्रीवियस, ये वाला नंबर 1 था, मैं थोड़े क्वेश्चंस ऐड कर दे रहा हूँ बेटा, अभी मीटिंग भी एंड हो जाएगी, वो आपको फेस दे रहा हूँ, आप लोग घर पे एक बार ट्राई करो, आई तो अच्छी बात है, नहीं वो तो कल के क्लास में मैं आपको एक बार करा देता, ठीक है ना, ये क्वेश्चंस आप एक बार ट्राई करो, उसके बाद और एक क्वेश्चन ऐड करना है। ये पूरे क्वेश्चंस आप लोग आज कंपलसरी करो, रेन एंड अम्ब्रेला प्रॉब्लम आपके पास कुछ और बुक्स भी है तो उसमें से भी खत्म कर लो, वरना दिस मॉडल्स आर मोर देन इनफ, जितने मैंने आप लोग को आज भेज रहा हूँ ये मॉडल्स के सराफ आप लोग एक बार ट्राई कर लीजिए, सो टुडे वी विल ट्राई टू कीप द फर्स्ट ऑफ फॉर द रेन एंड अम्ब्रेला के प्रॉब्लम्स, ठीक है ना, सो आई होप यू गॉट रफ आइडिया रिलेटेड टू द रेन एंड अम्ब्रेला प्रॉब्लम्स, आया सभी को, यस सर, सर मैं थोड़े क्वेश्चंस आप लोग को भेजा, वो आप लोग ट्राई करो, नहीं हुआ तो कल के क्लास में कर लेंगे, देन वी विल ट्राई टू गो विद योर रिवर एंड बोट प्रॉब्लम्स, ठीक है, और रेन एंड अम्ब्रेला प्रॉब्लम जिस तरह से मैंने आपको पढ़ाया उसी तरह से करो, अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो, अपने खुद की फिर से एक बार नोट्स लिखो, अब क्या समझ में आ रहा है आपको रेन एंड अम्ब्रेला प्रॉब्लम में, कैसे लिखना है ये बी कैसे लिखना है, वेक्टर्स को थोड़ा अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो, प्लस माइनस का जरा ध्यान रखो, आराम से निकल जाएगा, अगर आप मेहनत नहीं करोगे आप ओवरलुक करोगे तो फिर बाद में इस टाइप के प्रॉब्लम्स में बहुत मुश्किल हो जाएगी। रेन एंड अम्ब्रेला प्रॉब्लम पे भी रेगुलरली हम लोग को मोशन इन प्लेन में एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं, तो जरा जितना भी मैंने आपको आज कराया उसको 1 से 2 बार पढ़ो, समझ में नहीं आ रहा कंफ्यूज हो रहा तो 1 से 2 बार वीडियो देखो समझ में आ जाएगा, उसके बाद जो भी मैंने प्रॉब्लम्स आपको करवाए तो देखो 1 से 2 बार कैसे करवाए, उसके बाद मैंने थोड़े क्वेश्चन एज ए वर्किंग दिया है, इसको भी आप लोग करो, नहीं हो रहे तो मैं आप लोग को करवा दूंगा, ठीक है, ओके चलो बेटा, थैंक यू सर, ओके थैंक यू सर।